एक गरीब किसान के पास बहुत सारे मोर और तोते थे। तोते हर दिन खूब अंडे देते थे, जिससे किसान खुश रहता था। फिर एक दिन अचानक तोते अंडे देना बंद कर देते हैं। किसान गुस्से में आकर तोतों को डांटता है और डंडा मारकर भगा देता है। तोते उदास होकर उड़ जाते हैं। रास्ते में एक छोटा तोता चक्कर खाकर गिर जाता है। तभी एक दयालु मुर्गी वहां आती है। वो तोते को अपने घर ले जाती है और प्यार से पूछती है, क्या हुआ? तोता रोते हुए सारी बात बताता है। मुर्गी उसे अंडे वाली दवा पिलाती है। थोड़ी देर बाद तोता ठीक हो जाता है और ढेर सारे अंडे देता है। वो भावुक होकर फिर रोने लगता है, लेकिन किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।